नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रांजलि आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ब्रोंकोरिया यानी कि कफ बनने की प्रवृत्ति के बारे में। दोस्तों, आजकल ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है और जो लोग स्पेशली ब्रोंकाइटिस के पेशेंट हैं या फिर अस्थमा दमा के पेशेंट हैं, उनमें आपने ये चीज़ देखा होगा, उनको बलगम बनने की प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा होती है। बहुत ज़्यादा मुंह से बार वो थूकते रहते हैं, पीला रंग का या सफ़ेद रंग का गाढ़ा कफ निकलता रहता है। तो ये प्रवृत्ति अगर आपके अंदर भी बनी हुई है तो आप कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं, मैं आज उसके बारे में आपको बताऊंगी। मैं एक ऐसा कॉम्बिनेशन बताने वाली हूँ मदर टिंचर का, जिसको आप यूज करके अपने बलगम बनने की प्रवृत्ति को बहुत हद तक खत्म कर सकते हैं। दोस्तों, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको पूरा ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें। दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ब्रोंकोरिया का मतलब क्या होता है कि आपका जो लंग्स है यानी कि जो फेफड़ा है उसकी बनावट कैसी होती है। एक आपका जो एयर पाइप होता है जिसको हम ब्रोंकस बोलते हैं, उसके बाद वो डिवाइड होता है, फिर पूरा उसकी शाखाएं फैल जाती हैं आपके फेफड़े में। तो जो आपका ब्रोंकस वाला एरिया है उसमें अगर बलगम बहुत ज़्यादा बन रहा है, म्यूकस बहुत ज़्यादा बन रहा है, वो यूजुअली दोस्तों जो क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस पेशेंट्स होते हैं उनमें देखने को मिलता है। लेकिन ये अस्थमैटिक लोगों में भी देखने को मिलता है, ब्रोंकिएक्टेसिस में देखने को मिलता है, कैंसर लंग कैंसर पेशेंट्स में भी देखने को मिलता है, ट्यूबरकुलोसिस में देखने को मिलता है। बहुत सारे कंडीशंस में आपको ये सिम्टम्स देखने को मिल सकता है। ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक सिम्टम है ब्रोंकोरिया। ओरिया वर्ड जहाँ पे यूज होता है मतलब आपको वहाँ पे किसी चीज का एक्सेसिव सिक्रेशन हो रहा है। जैसे लिकोरिया वर्ड होता है कि आपको वेजाइनल डिस्चार्ज ज्यादा हो रहा है, तो इसलिए ओरिया वर्ड यूज होता है। सिमिलरली आपको ब्रोंकोरिया भी बोलते हैं, जैसे डायरिया वर्ड हो गया, लिकोरिया हो गया, ब्रोंकोरिया हो गया, सभी एक्सेसिव सिक्रेशन के लिए ये मेडिकल टर्म्स यूज किए जाते हैं। तो यहाँ ब्रोंकोरिया का मतलब क्या होता है कि जब आपके शरीर में कफ यानी कि बलगम यानी कि म्यूकस बनने की जो टेंडेंसी है वो बहुत ज्यादा हो गई है। बहुत लोगों में तो 100 ml जो होता है पर डे उनको बलगम निकलता है। ऐसी परिस्थिति में अगर आपको क्या करना चाहिए, या पहले तो आप जाके चेक जरूर कराइए कि कहीं ये सिचुएशन आपकी बहुत एडवांस ना पहुंच गई हो, कि वो कैंसरस कंडीशन में जा रही हो या ट्यूबरकुलोसिस में पहुंच चुकी हो या सीवियर अस्थमैटिक कंडीशन में पहुंच गई हो। तो पहले मैं आपको ये सजेस्ट करूंगी कि आप डॉक्टर की जाके सलाह जरूर लें, क्योंकि सिम्टम्स के बेसिस पे आप दवाएं खाएं। अगर आपको ये चीज़ है, आप कंफर्म कर लेते हैं कि आपको क्या है, तो आराम से आप दवा खा सकते हैं। इवन ये आपको ट्यूबरकुलोसिस है, अस्थमा है, उन सब पे भी जो मैं दवाएं बता रही हूँ असर करेंगी। लेकिन फॉर अ सेफर साइड, अगर कैंसरस डेवलपमेंट नहीं है तो ये आप जरूर जाके चेक कराएं अपने डॉक्टर से। खुद बैठ के घर पे मेडिसिन ना एक्सपेरिमेंट करें दोस्तों। तो अब मैं बात करती हूँ कि ऐसी कौन सा मदर टिंचर कॉम्बिनेशन है जिसको आप यूज कर सकते हैं अपने इन सिचुएशंस में। इवन अगर बच्चों में भी बलगम बहुत ज्यादा बन रहा है, आपको लग रहा है एकदम गाढ़ा पीले रंग का बलगम निकल रहा है, सीने से घड़ जैसा साउंड आ रहा है, नाक से भी बहुत ज्यादा बलगम निकल रहा है, तो आप बच्चों को भी ये दवा दे सकते हैं। क्योंकि आजकल जो इन्वायरमेंट है, जिस समय इसमें जो टेम्परेचर चल रहा है इतना कम हो चुका है, ठंड इतनी ज़्यादा हो गई है कि बच्चे भी इससे बहुत ज़्यादा इफेक्टेड मिल रहे हैं। इसमें आपको दोस्तों जो मेडिसिन यूज़ करनी है वो 3 मदर टिंचर्स हैं, जिनमें आपको सबसे पहली लेनी है हाइड्रेटिस कैन। आप सबको पता है, मैंने हाइड्रेटिस पे वीडियो भी बनाया है, उसमें एक बहुत पिक्यूलर सिम्टम मैंने बताया था, गाढ़ा पीले रंग का डिस्चार्ज अगर मिल रहा हो, बहुत थिक मिल रहा है, तो आप उसमें यूज़ कर सकते हैं। साथ ही आपको इसमें लेनी है यूकलिप्टस क्यू मदर टिंचर, यूकलिप्टस क्यू या मदर टिंचर। नंबर 3 है बाल्सम पेरू क्यू या मदर टिंचर। इन तीनों ही दवाओं को आपको लेना है दोस्तों। ये तीनों ही दवाएं आपके शरीर में जो बलगम बनने की परिस्थितियां हैं उसको कम करती हैं, उसके वजह से आप जो ब्रीथलेस फील कर रहे हैं उस पर भी हेल्प करती हैं, और जो सिर्फ ना कि मुंह से अगर नेजल डिस्चार्ज भी आपको इतना ज़्यादा हो रहा है तो ये उस पर भी काम करती हैं। तो इन तीनों दवाओं को आप किसी भी ब्रांड से खरीद सकते हैं, एसबीएल, शॉबे, बैक्सन, रेक्वेग, सभी ब्रांड अच्छे हैं, बशर्ते आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि दवा आप खुली ना खरीद के लाएं। आप सील पैक्ड दवाओं को ही लेके आएँ, एक बड़ी बॉटल लेके आएँ साथ में, उनमें इन तीनों दवाओं को इक्वल अमाउंट में यानी कि समान अनुपात में मिला लें, अच्छे से मिक्स करें और उसकी 20-20 बूंद सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी में डाल के आपको पीनी है। अगर बच्चों को दे रहे हैं, 10 साल से छोटे बच्चे हैं तो उनको 10 बूंद दें, 10 साल से बड़े बच्चे हैं मतलब 15 साल तक हैं तो 15 बूंद तक दे दें, उससे बड़े हैं तो आप 20 दे सकते हैं उनको।
3 टाइम्स इन अ डे देना शुरू कर दें। साथ ही आप सादे पानी से स्टीम लेना शुरू करें। उससे क्या होता है कि आपको जब आप स्टीम लेते हैं तो अंदर जो ब्रोंकस में सूजन है, साथ में जो बलगम की वजह से पूरा कंजेशन हो गया है, वो उसको क्लियर करने में हेल्प करता है। आपको बहुत अच्छा लगेगा स्टीम लेने के बाद, और जो जो बलगम है जो बहुत स्टिक है वो लूज होके इजीली बाहर आएगा, तो आपको वो परेशानी बहुत लंबे समय तक खिंच के नहीं रहेगी। और दोस्तों कुछ चीज़ें ध्यान रखें, आप स्पेशली जो बुजुर्ग लोग हैं वो कोशिश करें कि ठंड के समय में सिर्फ गुनगुना पानी पिएं, बहुत ठंडा पानी नहीं पिएं। जो नॉर्मल टेम्परेचर पानी पिए, आजकल बहुत ठंडा रह रहा है, तो आप गुनगुना पानी ही लें। बच्चों को भी अगर आप गुनगुना पानी दे सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप बच्चों को भी गुनगुना पानी दें। इस दवाओं को यूज़ करें दोस्तों, स्वस्थ रहें, सर्दी में अपना विशेष ध्यान रखें। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर पसंद आया दोस्तों तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, अपने घर के मेंबर्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है दोस्तों, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। थैंक यू सो मच।